अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अब कैसे हैं आप लोग? अच्छा फ्रेंड्स, एक इशू आ रहा है आजकल के वाइट स्टूडियो में जो सेव का बटन है ना, वो काम नहीं करता। जब हम अपना थंबनेल चेंज करते हैं तो थंबनेल चेंज नहीं हो रहा है। तो ये वीडियो खासकर उन भाइयों के लिए है कि जिनके साथ ये इशू आ रहा है। तो ये 2 मिनट की वीडियो देखिए, इंशाल्लाह आपका ये मसला हल हो जाएगा। करना आपने ये है कि अब मैं यहाँ से थंबनेल चेंज करने लगा हूँ, ये देखें। ठीक है जी। अब मैं बिलफर्ज ये लगा देता हूँ, सेलेक्ट किया, सेव का बटन काम नहीं कर रहा, देखें। ठीक है, बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। अब आपने थोड़ी सी चेंजेस करनी है इसमें डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, अब यहाँ पे आप बिलफर्ज इसको डिलीट कर दें, इस लाइन पूरी को डिलीट कर दें। और ये जो दो डॉट है इसको एक कर दें, नीचे कुछ और वैसे सिंपल सा लिख दें। मैं अपने नाम लिख लेता हूँ। ठीक है जी, और दो डॉट लगा दें, देखें अभी। ठीक है, अभी सेव का बटन काम कर रहा है। अभी आप यहाँ से ये देखेंगे तो इस तरह से भाई ये होगा। डिस्क्रिप्शन में थोड़ी चेंजेस करें, ये जो टैग्स लगाए उनमें से एक दो टैग्स डिलीट करके नया टैग लगा दें तो इंशाल्लाह आपको ये मसला हल हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। तो मज़ीद इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।